So welcome all of you in today's session. आज के session में we'll talk about how to make notes. But before making notes, there's one very basic query that how to read NCERTs. So NCERT is also very important part. And how should you read NCERTs? Now personally, what experience I've seen in the past few years that NCERTs have become the building base of any competition, especially civil services. Now, typically we have around 40 NCERTs. Out of that, some 15, 16 NCERTs are actually needed for the examination. Rest you can skip. So first we'll talk about how to read an NCERT. Now, let's say you have an NCERT and you want to start. Now, I would suggest you to follow a three reading approach. In this three reading approach, first we'll focus on the reading part and then we'll focus on making the notes from the NCERTs. Let's start. Now, first reading. What exactly happens in the first reading? In the first reading, when you start NCERTs, you should devote around 5-10% of your time. It should be like a basic reading, like a novel. One should get the feel of the content while reading. So the reading should be there. You're conscious, you're involved in what you're doing. And somewhere deep down, unknowingly, the understanding is getting in your subconscious memory. But remember, you should read like a novel. You can follow it chapter wise or you can follow it the entire book, whichever, entire book is the better method. Second stage is when you have done the first reading, you'll go to the second stage, and here you have to put a very conscious effort in reading. Now remember, you've already read it, you might have understood at a basic level, but you haven't retained anything in the second reading. So somehow when you start reading, you'll find that a lot of things that in the first reading you might have missed, you'll be able to find. At the same time, always make sure what you can do here is that you can highlight the important keywords, lines, important small, you can put some small indication in the book itself. Now in the second reading, almost your 80% of your time should go in the second reading. That means, let's say you invest 20 hours in reading NCERT or 30 hours reading NCERT. The first reading will comprise of 2-3 hours, 3 hours or 4 hours. The second reading will comprise of 20 hours. So that is how you will devote. And in reading, always, when you read NCERT, there's always story and they'll try to link with things. Except some technical NCERTs like geography, polity, economy. So they'll give some examples and understanding is very lucid. So in between, you can also think and introspect. What is there. So that is second reading. But after reading second, after finishing second reading, your understanding should be thorough. And remember, when you read NCERTs, make sure you're not doing anything else. You're involved while reading. So that means after first and second reading, now the entire NCERT is over. Now what you'll do, you'll follow a notes making approach where you'll follow a synopsis. You'll make synopsis of the entire NCERT. And how will you make a synopsis? Synopsis banane ke liye aap jaise aapne NCERT puri padh li. Let's say you've read the entire NCERT. You have highlighted the important points. Aapko pata hai kahan pe kis level pe keywords hame mark karne hain. Aur fir kya karo aap ki synopsis banao chapter wise. Important points, important, because jab aap padhte ho, to you can easily identify the things which are important and things which are not important. So here, but remember, this is the most important part. A lot of students who kya karte hain, NCERTs padhne wala notes nahi banate hain. I would advise otherwise. Always make a notes, but wo note jyada nahi hota. 5, 7, 8 pages jyada ka nahi hona chahiye. Pages means both sides. So one page is, one side. Two pages, two sides. So this is the last important stage here. Make a synopsis based on understanding the concept rate. This would for all the NCERTs. One can make a flow chart and note, important concept in synopsis. So remember, jaisi aapne synopsis kiya, you have completed an NCERT, now you can keep the PO book aside. And now, going forward, aap jabhi bhi aapko zarurat hogi, to aap, usko padh sakte ho. Fairly, don't forget to follow previous year papers. You'll be surprised to find that many questions were based on very basic concept. In fact, once you're over with your NCERTs, then you can follow the second set of books, which I'm not referring right now. Notes making process jo hona chahiye, wo synopsis form mein hona chahiye NCERTs ka. Aur jab wo ho jata hai, let's say 15 NCERTs mein, every NCERT has 4, pages or 8 pages. So every 15 × 8 is 120. So in 120, pages, you have almost covered the entire NCERTs. उसके बाद जब अगली बार आप रिवीजन करते हो तो आप एनसीईआरटी उठाओ जल्दी-जल्दी एक घंटे में निपटा दो और फिर आप सिनॉप्सिस को देख सकते हो. सो दैट इज हाउ द एनसीईआरटी शुड बी रेड. एंड आफ्टर रीडिंग एनसीईआरटी यू शुड मेक सिनॉप्सिस. दिस सिनॉप्सिस अप्रोच वर्क्स वेरी वेल एंड बिलीव मी
अंडरस्टैंडिंग इज वेरी थोरो. आप कीवर्ड जब बनाते हो सिनॉप्सिस में तो कीवर्ड आपको याद रहते हैं. ऑलवेज रिमेंबर यू हैव टू राइट एन आंसर ऑफ 150 वर्ड इन 250 वर्ड्स और 200 वर्ड्स. सो ऑलवेज रिमेंबर दैट टाइमलाइन. आपका वर्ड्स कीवर्ड आपके टिप पे होना चाहिए तभी चीजें वर्क करेगी. नाउ गो टू द नेक्स्ट स्टेज. नाउ वी ऑल नो दैट यूपीएससी एग्जामिनेशन में दो तरह का पेपर होता है, प्रीलिम्स एंड मेंस. एंड इन द प्रीलिम्स एंड मेंस, प्रीलिम जीएस के पेपर्स बोथ प्रीलिम्स एंड मेंस में आते हैं. सो नोट्स इन जनरल जो आप बनाते हो उसमें आपको इंश्योर करना होगा कि आप डेली नोट्स बनाओ. सो लेट्स सी व्हाट द डेली नोट्स. फर्स्ट, व्हाई मेक नोट, दैट्स अ बेसिक क्वेश्चन, अ वेरी बेसिक क्वेश्चन जो सबको पता होना चाहिए. एंड व्हाई मेकिंग नोट्स इज इट पुट्स द एंटायर रेलेवेंट कंटेंट इन अ प्रिसाइज फॉर्म. सारी चीज आप प्रिसाइज फॉर्म में रख देते हो. रिमेंबर व्हेन यू मेक नोट, आप जब नोट्स मेकिंग करते हो तो कहीं ना कहीं आपकी मेमोरी भी इंप्रूव होती है, कहीं ना कहीं लर्निंग इंप्रूव होती है, रिटेंशन में भी जाता है. Maybe in future you don't have to refer that book again. Remember, I have read some very important books और अब मैंने उसके notes बना रखे हैं और आज भी मुझे book देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है. Very, but rarely I have to refer the books. You know, I might have read books 3-4 साल पहले मैंने कुछ books पढ़ी है, उसमें मैंने chapters में notes बना लिए. Economics में आपको जो पढ़ाता हूँ बहुत सारे उस notes से मैं उठाता हूँ, वहाँ से जो चीज़ें मैं explain करता हूँ. So it will eliminate the repetition of work from your end. अच्छा, remember, एक चीज़ आपको कई जगह से नहीं पढ़नी, एक ही जगह से पढ़नी है. ये सारी चीज़ें हमें याद रखना होगा. और नोट्स क्या होता है, रजिस्टर में या बुकलेट में या फिर आप पेजेस में जैसे ही बनाते हो फिर उसकी फाइलिंग करो या क्लिपिंग करो तो पोर्टेबल रहता है और इजी टू कैरी रहता है. शुरू में आपको लगता है अरे यू नो ऐसे हम कर लेते हैं, बट व्हाट हैपेंस इवेंचुअली आप 1.5 साल बाद एग्जाम दे रहे हो, यू नो 1.5-2 साल बाद एग्जाम दे रहे हो. जब 1.5-2 साल का जो पीरियड होता है तो इतने पीरियड में डेली आप बहुत सारा पढ़ लेते हो. यू हैव रेड सम मोर देन 20-25-30-40 बुक्स आप देख लेते हो. न्यूज़पेपर आप 1.5 साल का पढ़ लेते हो. सो इज प्रिसाइज फॉर्म में नोट ही अगर आप ढंग से बनाते हो तो इट विल हैव सम 3-4-5 बुकलेट आपकी नोट्स में ही चली जाएगी. ओके, मिनिमम. सो इमेजिन करिए कि अगर यू आर रिप्लेसिंग 30 बुक्स इन प्लेस ऑफ यू जस्ट हैव 5 यू नो करंट अफेयर्स नोटबुक मेकिंग नोट्स जो है आपके अवेलेबल होंगे या फिर कुछ लोग सब्जेक्ट के भी नोट्स बनाते हैं. सो व्हाई मेकिंग नोट इज वेरी इंपॉर्टेंट. हाउ टू मेक अ गुड नोट, बहुत सिंपल है. फर्स्ट डिसाइड, अब जैसे मान लीजिए ये न्यूज़पेपर है, अब जैसे ये न्यूज़पेपर है, हिंदू का न्यूज़पेपर है 30th October का. अब इसमें आपको नोट्स बनाना है. तो लेट्स से आप लास्ट हमने सेशन में डिस्कस किया था कि आपको आर्टिकल कैसे फिल्टर करना है, न्यूज़पेपर कैसे पढ़ना है. यहाँ पे आप क्या करो, वंस यू हैव फिल्टर्ड द आर्टिकल, लेट्स से इसमें आर्टिकल नंबर 1 है इंडिया शिप्स वीट टू अफगानिस्तान वाया चाबहार पोर्ट. अब नेचुरली अगर ये न्यूज आप पहली बार पढ़ रहे हो सो यू नो बहुत सारी चीजें आपको नहीं पता होगी, तो यू विल ट्राई टू लुक इन द मैप कहाँ पर है, चाबहार पोर्ट किधर है, कहाँ पर है. आप उसको एक बेसिक लेवल पे कांडला से चावर पोर्ट से वीट गया है अफगानिस्तान, और आप इसको पूरे चीजों को आप यू नो क्रिस्प में 4-5 पॉइंट में लिख दो. इट प्रोवाइड जियो स्ट्रेटजिक पुश, जियो स्ट्रेटजिक का कंसेप्ट नीचे आप जियो स्ट्रेटजिक वर्ड लिखो और उसका मीनिंग क्या होता है उसको आपको एक लाइन में R&D करके वहां पे लिख दो. सो इसमें क्या होगा, वंस यू पुट दिस फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन कहाँ से कहाँ गया है एंड देन जियो स्ट्रेटजिक का मतलब क्या होता है, एंड देन अगले पॉइंट में आप क्या लिखोगे, 3-4 पॉइंट लिखोगे कि how it is going to improve India Afghanistan relation. और उसमें कुछ points इसमें आपको already मिलेंगे, business improve होगा, you know Chabahar port will provide a route way to Central Asia Afghanistan, it will also help in non-military support Afghanistan, stabilization of Afghanistan, हमारे diplomatic relations उनसे अच्छे होंगे, ठीक है, developer assistance approach जो हमारा है, तो वो सारी चीजों को आप 4-5 points में आप छोटा छोटा करके लिख लोगे और इस तरह से ये नोट आपका complete हो जाएगा. सो यर फर्स्ट डिसाइड, पहले तो आपको फिल्टर करना होगा कि नोट्स में डालना क्या है और क्या नहीं डालना है एट अ वेरी बेसिक लेवल, एंड देन यू गो टू द नेक्स्ट लेवल. नेक्स्ट लेवल पे नेचुरली आप जब करते हो तो कुछ चीजें हो गए, मेंटेन करिए, रजिस्टर मेंटेन करिए, यू कैन मेंटेन यू नो बेसिक बुक और फाइल, जो भी आप चाहो तो उसको मेंटेन कर सकते हो. और जब ये मेंटेन करोगे तो इसको बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको सेग्रीगेट करना है. फॉर एग्जाम्पल, दो तरह का सेग्रीगेशन होता है, इसके बारे में भी बातें करूंगा मैं. सो नोट्स और आर्टिकल्स, कई बार ऐसा होता है कि आर्टिकल्स, लेट्स से आई विल टेक सम एग्जांपल, अब हम लोग एडिटोरियल पे जाते हैं, पेज नंबर 8 पे 9 पे एडिटोरियल आता है, इसमें आपको पता है. अब मान लीजिए नेशनल न्यूज है, नेक्स्ट इज एडिटोरियल. अब एडिटोरियल में आए, जैसे ही आप एडिटोरियल में आए ये वाला आर्टिकल देखिए, क्वेश्चन ओवर डिले, फ्रेश प्रोसीजर फॉर अपॉइंटिंग जजेस शुड बी इवॉल्व थ्रू कंसेंसस. ये मेमोरेंडम और प्रोसीजर के बारे में बात कर रहा है, जजेस का अपॉइंटमेंट. इससे पहले जजेस का अपॉइंटमेंट या अभी भी कोलिजन सिस्टम से होता है जिसमें जजेस अपॉइंट करते हैं जजेस को, पहला पॉइंट. दूसरा पॉइंट ये है कि अभी कुछ समय पहले, जिसमें मेंस में क्वेश्चन भी आया है, नेशनल
जुडिशियल अकाउंटेबिलिटी अपॉइंटमेंट कमीशन बनाया गया था एनजेएसी, और उसको स्ट्रक डाउन कर दिया था. व्हाई? बिकॉज इट वाज वायलेटिंग द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. तो ये न्यूज शायद आपको कुछ पता होगी, चाहे नहीं होगी, मे बी आप आर्टिकल पहली बार पढ़ रहे हो. तो इसमें आप यू नो एट अ बेसिक लेवल इंफॉर्मेशन रख दो, और जिसमें ये यू नो फ्रेश प्रोसीजर में एडिटोरियल का व्यू है कि कंसेंस से डेवलप करना चाहिए. तो इसमें आप कुछ 3-4 पॉइंट इंपॉर्टेंट लिख सकते हो. सुप्रीम कोर्ट का व्यू क्या है, गवर्नमेंट का व्यू क्या है, हाउ इट इज इंटरलिंक, एंड दैट इज हाउ यू कैन मेक दिस नोट्स. अगर मान लीजिए आपको लगता है कि आपके पास टाइम नहीं है इतना सारे, मे बी आपको 15 पॉइंट लिखने हैं, लेट्स से यू हैव टू राइट 15 पॉइंट्स. सो व्हेन यू हैव टू राइट 15 पॉइंट, इट्स अ वेरी कंबर्सम वर्क. तो आप यहाँ क्या करिए, इंस्टेड ऑफ राइटिंग दैट, आप इस आर्टिकल को सिलेक्ट कर लीजिए, उसमें जो पढ़ना है उसको हाईलाइट कर लीजिए, उस आर्टिकल को कट करिए और ऊपर लिखिए जो भी इशू है, यू नो इंडियन पॉलिटी जुडिशरी. तो इंडियन पॉलिटी में जुडिशरी पे आर्टिकल है, यानी जुडिशरी एग्जीक्यूटिव का कन्फ्रंटेशन है, उस पर आर्टिकल है, और वो आपको उसने आपने अपने इंडियन अपने एक फाइल बना लीजिए, जो फाइल हमारी सर्टिफिकेट और उसकी जो होती है, जो हमने हमारे सबके पास मेंटेन करते हैं, वैसी फाइल आप बनाइए जिसमें आप एरिया वाइज, टॉपिक वाइज जैसे आप इकोनॉमी हो गया, पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, मिसलेनियस हो गया, एनवायरमेंट टेक्नोलॉजी हो गया, साइंस एंड टेक हो गया, यू नो ओपिनियन, तो इस तरह से आप जो है 7-8 यू नो सेग्रीगेट कर लो और उन आर्टिकल्स को मेंटेन करो. ये बाद में आप उन आर्टिकल को फिल्टर भी करके कम भी कर सकते हो. मे बी हो सकता है एक इशू पे आपके 4-5 आर्टिकल है, तो जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एक दो आप कर सकते हो, और उनको पढ़ने के बाद हाईलाइट भी कर दो यू नो इधर थ्रू मार्कर और थ्रू पेन, और उसको मेंटेन कर लो. और इस तरीके से क्या होगा कि ये आपका सेग्रीगेशन नोट्स और आर्टिकल का होगा. हमेशा क्रिस्प एंड शॉर्ट रखिए, जहां आपको लगता है कि नोट्स में पॉइंट ज्यादा बनाने हैं तो यू कैन लिमिटेड. ऑल्सो हाईलाइट इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स, सेग्रीगेट प्रीलिम्स एंड मेंस इंफॉर्मेशन इफ नीडेड, उसको आप सेग्रीगेट कर लीजिए प्रीलिम्स का जो भी मेंस का इंफॉर्मेशन है. कई बार आप प्रीलिम्स स्पेसिफिक नोट्स से प्रीलिम्स इंपॉर्टेंट करके आप डाल के 2-3 जो भी फैक्ट हो सकते हैं उनको भी आप लिख सकते हो डे वाइज. जैसा मैंने कहा, अब एक और चीज है, एक तो आप आर्टिकल्स कट करके मेंटेन कर रहे हो, बट अगर आप डे वाइज एंड इश्यू वाइज मेंटेन, कई होते हैं कुछ लोग डे वाइज मेंटेन करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, व्हेन आई यूज्ड टू मेक डे वाइज. तो डे वाइज में क्या होता है, जैसे आज 2nd नवंबर है, सो 2nd नवंबर टुडेज डेट, तो आज का न्यूज़पेपर पढ़ूंगा और आज के न्यूज़पेपर में जो भी मुझे इंपॉर्टेंट लगेगा, अगर कोई बड़ा इशू है तो इशू को ऐसे लिखूंगा मैं, लेट्स से इंडिया अफगानिस्तान डोकलाम इशू, सॉरी इंडिया अफगानिस्तान चाबार पोर्ट, और उसके बारे में 4-5 पॉइंट में लिख लूंगा. या कोई बेसिक कोई इन्फॉर्मेशन है, कोई न्यूज है, उसको मैं ऐसे लिख लूंगा. सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट हो गया कोई है, एक एक लाइन वाले भी काफी आपको 8-10 पॉइंट्स मिल सकते हैं. तो यहाँ डे वाइज होगा. इसी में इशू वाइज, दैट मींस आप इकोनॉमी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, आप एक बड़ा सा एक्स्ट्रा बनाओ, इकोनॉमी के लिए कुछ पेज छोड़ दिया, ज्योग्राफी के लिए. बट उसमें क्या होता है, बहुत प्रॉब्लम होती है, बिकॉज इट रिक्वायर्स टाइम एंड प्लानिंग. कई बार रजिस्टर बहुत मोटा हो जाता है, हो सकता है इकोनॉमी में आपको आर्टिकल कम मिले या पॉलिटी में ज्यादा मिले, इकोनॉमी में ज्यादा मिले बाकी में कम मिले, ऐसा भी होता है. बट यू शुड फॉलो विच एवर यू फील, बिकॉज इवेंचुअली अगर डे वाइज ही बनाते हो तो उसमें सेग्रीगेशन करना होता है, ये पॉलिटी का है, इकोनॉमी का है, यू नो. बट रिविजन में और जनरल लेवल पे डे टू डे फॉलो करने में ईजी रहता है, एंड बिकॉज डे वाइज में आप डे टू डे वाइज आपको ये नहीं देखना है कि इकोनॉमी का आर्टिकल इकोनॉमी में रखो. बट रिमेंबर एग्जाम के टाइम जो है, अगर इश्यू वाइज अगर रखते हो तो उसमें एग्जाम के टाइम रिविजन में ज्यादा हेल्पफुल मिलता है. स्पेशली अगर आप पेपर्स देखते हो तो जीएस पेपर 1, जीएस पेपर 2, जीएस पेपर 2, जीएस पेपर 3, तो अगर आप पेपर वाइज अगर आप इस सब्जेक्ट वाइज सेग्रीगेशन कर रहे हो या एथिक्स हो गया, तो बड़ा आसान हो जाता है रिवीजन के टाइम. सो जीएस पेपर 1 एंड 2 एक साथ होता है तो आप क्विकली से दूसरी का करो, जीएस 3 एंड 4 को आप रिवाइज नहीं करोगे. बट जब डे वाइज करते हो तो आप सब कुछ रिवाइज करोगे और उसमें जीएस 1 जीएस 2 को फिल्टर करना पड़ता है आपको पढ़ते टाइम. बट क्या होता है कि वंस जब आपके बनाए नोट्स होते हैं तो ये बहुत, इट्स नॉट अ वेरी कंबर्सम एंड बहुत ज्यादा एफर्ट इसमें लगता है, बहुत इजीली आप इसको स्ट्रक्चर तरीके से कर सकते हो. सो इट यू नो इट विल नॉट रिक्वायर यू नो इट कैन ईदर फॉलो डे वाइज इशू वाइज, दोनों टाइम मैंने फॉलो किया है. मेरे लिए मुझे डे वाइज ज्यादा सूट करता था, यू नो सम पीपल फॉलो इशू वाइज, मैंने उनको भी देखा है सब्जेक्ट वाइज करते थे, वो भी काफी हेल्पफुल हुआ करता था. न्यूज़पेपर के लिए ऐसा मैंने कहा, फाइलिंग करिए, उसको रेगुलर पढ़िए, रिवाइज देम एट रेगुलर इंटरवल. एंड रिमेंबर वन ऑफ द मोस्ट बेसिक थिंग अबाउट न्यूज़पेपर रीडिंग इज कि आपको रिविजन करना बहुत इंपॉर्टेंट है. और इसमें रिविजन में मैंने आपको एक इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है, ऑलवेज फॉलो अ स्मॉल रिविजन अप्रोच. रिविजन कैन बी डन इन अ बेबी स्टेप मेथड. आप एवरी डे, आप अभी से एक रूल बना लीजिए, जो लोग अगले साल एग्जाम दे रहे हैं, कि आप अभी से 10 से 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा रिविजन का टाइम रखना शुरू कर देंगे. दैट मीन जो भी आपने पहले पढ़ा है उसको पढ़िए. गिव 10-15 मिनट्स ऑफ 2-3 स्लॉट्स इन अ डे टू यू नो इफेक्टिव रिविजन. इसमें क्या होता है, यू नो चीजें बहुत आसान हो जाती है. तो रिविजन में एक और चीज आपको याद रखना है, लेट्स से अगर आप एक चीज पढ़ रहे हो और आप बोर हो रहे हो तो आप यू कैन चेंज द वर्क, यू कैन चेंज द वर्क, चेंज द सब्जेक्ट, एंड दैट इज ऑल्सो अ बिगेस्ट सोर्स ऑफ रिलैक्सेशन. आपको काफी चीजें अच्छी रहती है.
एंड रिमेम्बर यूपीएससी एक प्रोसेस है, लव द प्रोसेस, रेस्पेक्ट द प्रोसेस. अगर आपको सक्सेस तभी मिलेगा जब आप परसिवियर करोगे, एंड इट रिक्वायर्स लॉट ऑफ परसिवियरेंस एंड लॉट ऑफ इनोवेशन फ्रॉम योर एंड. ओके, रेस्पेक्ट द प्रोसेस, एग्जामिनेशन एंड प्रिपरेशन अगर आप करोगे, बिलीव मी यूपीएससी आपको रिवॉर्ड करेगा. एंड दैट इज व्हाट आई वांट टू से. अगर आप नोट्स बना रहे हो तो ईमानदारी से नोट्स बनाओ, रेगुलर बनाओ, उसको स्ट्रक्चर तरीके से फॉलो करो, उनको रिवाइज करो. बिकॉज नोट्स बनाना सिर्फ इम्पोर्टेंट नहीं है, नोट्स बनाने के साथ उसको रिविजन भी करना इक्वली इम्पोर्टेंट है. एंड बिलीव मी आपके मेन्स के आंसर्स जो आप लिखोगे, जो पॉइंटर्स लिखोगे, आपके टिप पे रहेंगे हमेशा, और बहुत स्ट्रक्चर तरीके से आपका जो प्रिपरेशन अपने आप जो है मूव करेगा. सो दैट इज हाउ यू शुड बी पुटिंग ऑन द एफर्ट एंड मेकिंग नोट्स. सो ज्यादा लंबा नहीं, छोटा सा सेशन था हमारा 20-25 मिनट का, जिसमें हमने कवर किया. सो दैट इज ऑल फॉर